कमर में दर्द के साथ पैरों में भी दर्द है, सर्वाइकल की। चक्कर आते हैं आपको? हाँ। और दर्द कितना आता है गर्दन में? बहुत ज़्यादा। बहुत ज़्यादा दर्द होता है? हाँ। पैरों में दर्द कितना आता है अभी आपको? पैरों में भी बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा दर्द होता है। हाँ। चलिए, ये दर्द आता है यहाँ पर? हाँ। सांस लो, छोड़ो, फिर से सांस लो, छोड़ो, सांस लो, छोड़ो, गर्दन ढीली, करवट लो, इस साइड करवट लो, लो हाथ में, ये इस तरह से क्रॉस करो, सांस लो, छोड़ो, सांस लो, छोड़ो, ढीला छोड़ो, सांस लो, छोड़ो, दोनों पैर सीधे करेंगे, लूज, हाथ दिखाओ, लूज, ढीला, मेरी कमर में दर्द और घुटनों में दर्द, सर्वाइकल 3 साल से था।
मैंने काफ़ी दवाइयाँ खाई, उससे कोई आराम नहीं मिला। मैंने आज आपके पास ट्रीटमेंट कराया और मैं आज बिल्कुल ठीक हूँ। आपको किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं है ना। अब बिल्कुल ठीक है? हाँ।